क्या आप जानते हैं कि चावल सिर्फ पेट भरने के लिए नहीं, बल्कि सेहत के लिए भी बहुत फायदेमंद हो सकते हैं? सबसे पहले, चावल को हमेशा अच्छी तरह से चबा-चबा कर खाएं, इससे पाचन बेहतर होता है। दूसरा, चावल के साथ सलाद या सब्जियों को शामिल करें। फाइबर से भरपूर ये चीजें आपके पाचन तंत्र को स्वस्थ रखती हैं। तीसरा और सबसे जरूरी, रात में ज्यादा चावल खाने से बचें क्योंकि इसे पचाना मुश्किल होता है। तो अगली बार जब भी चावल खाएं, इन बातों का ध्यान रखें और स्वस्थ रहें। नई वीडियो की जानकारी पाने के लिए लाइक और फॉलो करें।